Oh, oh, oh. असल में खुशामदीद आप देख रहे हैं ये फानपुर चैनल और आज की जो वीडियो है वो आपके साथ शेयर करेंगे आ, जैसा कि आप एडमिशन किसी भी यूनिवर्सिटी में लें तो फिर आपको सौ ऐसे काम पड़ते हैं जिनको आपने यूनिवर्सिटी से हल करवाना होता है और मुख्तु डिपार्टमेंट से आपको कम्यूनिकेशन करने की ज़रूरत होती है और दो तरह की चीज़ें होती हैं एक टीचर से रिलेटेड आपके प्रॉब्लम्स हैं और एक यूनिवर्सिटी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने जो अपने स्टडी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं वो अपने टीचर के साथ कैसे शेयर करना है इस सिलसिले में वर्ष यूनिवर्सिटी ने एक प्रॉपरली सिस्टम बनाया हुआ है और जिसे कहा जाता है वी यू सपोर्ट सिस्टम हेल्प एंड सपोर्ट सिस्टम इस वीडियो में मैं आपके साथ बताऊँगा कि आपने कैसे अपने टीचर को प्रॉपरली तरीके से कोई भी कंप्लेन आपने करनी है तो चलें वर्चुअल यूनिवर्सिटी ने इसके लिए जो सिस्टम रखा है उसे हेल्प एंड सपोर्ट सिस्टम कहते हैं और इसको यूज कैसे करना है ये इस वीडियो में बातें होंगी इनशाला और उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ सब्सक्राइब कर लें बेलाइकान को प्रेस कर लें ताकि अगली वीडियोज भी आपके साथ आ जाए तो आ, ये जो सिलसिला है जैसे आपने अभी देखा है थामनेल के ऊपर भी कैसे आपने रबता करना है आपको क्विज़ करते हुए प्रॉब्लम आ सकती है किसी असाइनमेंट में कुछ इशू इशू हो सकता है कुछ आपने पूछना हो किसी हैंड uh, आउट्स का इशू हो या कुछ भी हो सकता है टीचर से आपको सौ काम पढ़ सकते हैं स्टूडेंट्स को तो आपने कैसे रापता करना है एल एम एस यहाँ पर खुला हुआ है और यहाँ पे आप देखें तो बिल्कुल जो एल एम एस का मेन्यू है उसमें आपको एक हेल्प का जो बटन है वो यहाँ पर नजर आता है हेल्प का भी है और कंटेक्ट का भी है कंटेक्ट को प्रेस करेंगे तो आपको यूनिवर्सिटी के जो नंबर्स uh, हैं वो आपको मिल जाएंगे और अगर आप करेंगे हेल्प के ऊपर जो असली हमारे वीडियो का टॉपिक है तो आपने करना है हेल्प के ऊपर प्रेस और यहाँ पे जब हेल्प करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है अब इसमें जो वी यू स्टूडेंट है वो आपने पता है कि जो एल एम एस आई डी आप यूज़ करते हैं वही आपने यहाँ पे लगानी है और उसी का पासवर्ड जो आप जिससे आप एल एम एस को एक्सेस करते हैं वही आपने यहाँ पे लगाना है यहाँ पे लॉग इन सक्सेस हो गया और हम जो इसका हेल्प सिस्टम था उसके अंदर चले गए हम बाकी टैब को बंद कर देते हैं ताकि कन्फ्यूज़न ना हो तो अब यहाँ पे यहाँ पे अगर हम आएँ तो हमारे पास होम पेज है और होम पेज के ऊपर हमें यहाँ पे छह सब्जेक्ट नज़र आते हैं दो ये वाले दो ये वाले और दो ये वाले ठीक है अब इनमें से किसी भी का भी कोई प्रॉब्लम्स है कोई कोइज वगैरह में नहीं आप ठीक से अटैम्प्ट कर पाए या उसमें कोई प्रॉब्लम हो गया कोई टेक्निकल एरर है असाइनमेंट्स में कोई इशू आपके सामने आपको लगता है कि बात करनी चाहिए आ, तो आपने क्या करना है आपने जो हमने ये खोला है सिस्टम लॉगिन पासवर्ड के बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको माई कोर्सेस का एक आइकॉन नजर आता है आपने इसको क्लिक करना है और इन रोल्ड कोर्सेस वही कोर्सेज होंगे जो आपने कोर्स लेक्चर में लिए हैं और यहाँ पे देखें तो ये छह सब्जेक्ट हमें नजर आते हैं जो मैंने आपको यहाँ पे दिखाए हैं पाँच सो दस पाँच सो बारह तेरह सत्रह उन्नीस बीस दस बारह तेरह सत्रह उन्नीस बीस दस बारह सत्रह दस बारह तेरह सत्रह उन्नीस और बीस ठीक है अब फर्ज करें आ, मुझे एक प्रॉब्लम हो गई आ, फार एग्जाम्पल पाँच सौ दस की तो फिर यहाँ पे पाँच सौ दस को मैं क्लिक करूँगा और जैसे ही क्लिक करूँगा उससे रिलेटेड जो एक बॉक्स हुआ है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा यहाँ पे इस बॉक्स में आपने अपना प्रॉब्लम लिखना है जो भी हो हुआ और कोशिश करें जब भी कोई प्रॉब्लम हो और या फर्ज करें आपकी कोई असाइनमेंट गलत आपने सबमिट कर ली है तो फिर आपने सिर्फ इतना नहीं कहना कि ऐसा हो गया है और हो चुका है आपने साथ में वो असाइनमेंट्स या जो भी प्रॉब्लम है वो साथ में फाइल को अटैच भी करना है ताकि एक ही जो आपका थ्यूरी है उसमें पूरी मालूम भेजी जा सकें और आप उसको जब टीचर उसको चेक करें तो आप आपको रिप्लाई भी कर दें ठीक है तो इस तरीके से आप अपने सारे सब्जेक्ट में जो है वो बात यहाँ पे कर सकते हैं तो याद रखिएगा हर सब्जेक्ट जो है वो अलग अलग है और जिस सब्जेक्ट में कोई मसला हो आपने उसी को क्लिक करना है और उसी में अपना प्रॉब्लम बयान करना है साथ में उस फाइल उस मसले का सबूत लाजमी देना है अब आ जाए ज़रा दूसरी चीज़ों के हवाले से अब यहाँ पर बाकी भी मुख्तलफ जो है न वो बटन आपको नज़र आ रहे हैं ये सारे के सारे आपको रबता करने के लिए इस्तेमाल होते हैं यूनिवर्सिटी के साथ अब यूनिवर्सिटी का फीस का डिपार्टमेंट है जिसमें आपकी स्कॉलरशिप्स हैं आपकी जो फीसस हैं और सारा का जो मामला था वो यहाँ पे होते हैं ये मैं कल आपसे अलग से आपके साथ एक वीडियो बना दूँगा ताकि ये वाली वीडियो लंबी ना हो जाए तो यहाँ पर जो मकसद था हमारा कि कोई भी प्रॉब्लम होती है आप तो आपने टीचर से कैसे रब्ता करना है अब यूनिवर्सिटी से कैसे करना है वो फिर मैं अगली वीडियो में आपके साथ शेयर कर दूंगा तो होपफुली ये वीडियो इतनी काफ़ी है आपके लिए और फिर मैं आपको बता दूँ कि आपने माई कोर्सेस में जाना है और जिस कोर्स में कोई प्रॉब्लम होगी आपने फिर उसी को ही क्लिक करके अपनी जो सारी प्रॉब्लम है यहाँ पे लिखनी है और इसको सबमिट करना है सबमिट करेंगे तो यहाँ पे जो माई टिकट्स हैं वो एक जनरेट हो जाएगी टिकट और उसका एक नंबर लग जाता है और फिर वो यूनिवर्सिटी उसको हल कर देती है आपका टीचर भी यहाँ पे रिप्लाई कर देगा तो ये थी हमारी आज की वीडियो कि आपने टीचर से कैसे रबता करना है प्रॉब्लम होने की सूरत में और जाते जाते फिर आपको कह दूँ कि आपके इम्पोर्टेंट वीक्स स्टार्ट हो चुके हैं यानी अब जो है वो पाँचवा हफ्ता है आपकी क्लासेस का और आज हो गई है पाँच तारीख हाँ चार तारीख है कल से जो है वो परसों से पाँचवा हफ्ता स्टार्ट हो जाएगा और उसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको पता है कि चल रही हैं जैसे क्विज़ हैं असाइनमेंट्स हैं मैं बार बार आपको कहता हूँ कि इनको किसी भी सूरत में आपने मिस नहीं होना है देना ये क्वीज़ असाइनमेंट जी इनके इंतहाई नंबर इंपॉर्टेंट हैं जो आपको फाइनल एग्ज़ाम्स की तरफ लेके जाएंगे हो फुल आप बात को समझेंगे और मेहनत करेंगे और इन चीज़ों के ऊपर फोकस करेंगे और सभी की सभी एक्टिविटीज़ आप सबमिट करेंगे उसके लिए आप बार बार अपने जो यहाँ पे है कैलेंडर उसको चेक करते रहें और कोशिश करें ये कैलेंडर है आपका और इसके अलावा आप लाजमी तौर पर इनको भी ओपन करके एक दफ़ा लाजमी चेक कर लें ताकि यहाँ पर ख़ुदा नखास्ता हो सकता है कि कुछ चीज़ कैलेंडर में शो ना हो रही हो लेकिन यहाँ पे इन साइड में वो चीज़ अवेलेबल हो और उसको ड्यू डेट में करना हो तो चलें वीडियो ख़त्म करते हैं जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह की मजीद वीडियो आप तक लाजमी पहुँचती रहे और आपका फ़ायदा होता रहे बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा और आप आसानी से वो वीडियो देख सकते हैं तो ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़